दोस्तों नमस्कार, स्वागत है सभी का गजब समाचार में। दोस्तों अगर आप बिग बॉस के फैन हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। जी हाँ, इस वीडियो में यहाँ बात कर रहे हैं बिग बॉस के लेटेस्ट प्रोमो की। इस प्रोमो की बात करें तो इस प्रोमो में यहाँ बिग बॉस द्वारा जगाए जाने पर सभी जो घर वाले हैं वो काफ़ी नाराज़ नज़र आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ हम आपको बता दें कि बिग बॉस ने घर के अंदर एक बड़ा रूल बदल ही दिया है। जैसा कि आपने एपिसोड में भी देखा होगा, यहाँ बिग बॉस का कहना है कि ये जो सीज़न है वो सभी सीजन से डिफरेंट रहने वाला है और इस बार बिग बॉस खुद खेलेंगे। तो उन्होंने यहाँ जो पुराने रीति रिवाज थे, पुराने रूल्स हैं, उनको चेंज किया है और गाना बदल दिया है। और इस बार जो गाने की आवाज़ घर वालों को सुननी पड़ती थी उसकी जगह सुनने को पड़ रही है यहाँ अलार्म की आवाज़। और जो अलार्म की आवाज़ है उससे घर वालों को जगाया गया है। और उस अलार्म की आवाज़ की बात करें तो इस पर यहाँ घर के कंटेस्टेंट्स का कहना है कि ऐसा लग रहा है कि कोई एम्बुलेंस आ गई है और सुबह सुबह ये सब सुनना पड़ रहा है, जो कि हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। जी हम आपको बता दें कि यहाँ जिस अलार्म के बाद घर वाले जगते हैं उसके तुरंत 5 मिनट में ही यहाँ सभी घर वालों को गार्डन एरिया में इकट्ठा होना है और उनको यहाँ बिग बॉस एंथम भी गाना है। तो हम आपको बता दें कि इस पर यहाँ सभी जो घर वाले हैं वो काफ़ी नाराज़ नज़र आ रहे हैं, जैसा कि इस प्रोमो में देखने को मिल रहा है।